गाइज आपको ये तो पता होगा कि हम कुत्ते को डॉग और उसके बच्चे को हम पपी कहते हैं, लेकिन आपको पता है हम शेर और उसके बच्चे को क्या कहते हैं, या टाइगर और उसके बच्चे को क्या कहते हैं? तो चलो सीखते हैं। डॉग, पपी, कैट, किटन, चिकन, चिक, रैबिट, बनी, गोट, किड, पिग, पिगलेट, sheep, lamb, tiger, cub,